क्या आप भी गीली खांसी से परेशान हैं? सुबह सो के उठते हो तो खांसी, रात को सोते हो तो खांसी, हर तरह की काढ़ा, हर तरह की दवाई आपने ले ली लेकिन किसी से कोई असर नहीं। तो चिंता मत कीजिए, ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। मैं आपको इस वीडियो में एक ऐसे सिरप के बारे में बता रहा हूँ जिससे आपको इस गीली खांसी से तुरंत ही आराम मिलेगा। इस सिरप का नाम है आस्ताकाइन डेलस। यह आपके आसपास के किसी भी स्टोर पर बड़ी आसानी से अवेलेबल होगा। इस सिरप की डोज जानने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके उस पर कमेंट कीजिए। 1 घंटे के अंदर अंदर मैं आपको इस सिरप की डोज आपको कमेंट बैक करूंगा। और बाकी की ऐसी ही मेडिकल इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे चैनल मेडिक्रैकर्स को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।